एक्शन टूट गो शेर से कह रहा हूं तुम्हारी सापट फिर रही पहिया ना फिर दो शेर कह रहा हूं एक्शन तो टूटो भाई एक्शन कहां है तो यार गाड़ी में ऐसे से ड्राइवर है यूरिया का काम है इसमें मैन कितनी प्लेट पड़ जाए तो यूरिया का प्लेट दूसरी का है वो निकली गई और ताए सलमान हां कटआउट कटो गाड़ी के हां कटआउट कटवा दे आकाश कटआउट काट दी गाड़ी का कटआउट काट दे इधर पानी दे दिया जरा पीने को सामान लाओ पानी लाओ कहाँ है पत्ते क्या रहा यहाँ थोड़ा तेल गिरिस दे सर थोड़ा तेल और ग्रीस फ्रीज दे यार साबुन को दे दो बिल कोड ले जो करे बिल कोड ले जो ले कोड ग्रीस कोड बहन की शादी कराना चाहता है बहन की शादी कराना ये कमाली तो बोलो भाई जब मारे हो जल्दी मार करो
आराम से की बात तो किसको फोन आराम से किसको फोन मेरे फोन हाँ सिखा लिया फोन फिरा था मेरे कहा ना हाँ गली में हमें फोन में मेरा फोन फिरा था और छोड़ छोड़ के फोन आ रहा है कैसे छोड़ छोड़ के बात ना करना चाहा बात करते ही बुलाएंगे यानी आपकी बेटी का 18वां जन्मदिन कानून के हिसाब से आज मैं पूरे 18 साल की हो चुकी है और एक बालिग लड़की को सिंगल से शादी करने से धर्म समाज कानून कोई नहीं रोक सकता Am I right? आप 18 मिनट की बात करते हो डैडी मैं तो राजा के साथ 18 जन्मों का दुख भी खुशी से सजाद ओ सजाद सजाद आजा है हाँ छोड़वा है अंदाज अपना अपना होता है। ये देखो भाई इस भाई ने यार सोचा नहीं हुआ यार कार इतनी तेज चाहिए। ये देखो यार और देती हुई यार ये कार भी देखना क्या होता है भाई। ये देखो अभी ओ भाई यार इतनी तेज लेके गया यार तूफान की तरह। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना भाई। अंदाज अपना अपना होता है। ये देखो भाई इस भाई ने यार सोचा नहीं हुआ यार कार इतनी तेज चाहिए। ये देखो यार ओए नीचे पान लेके नीचे पान लेके राड और दा नीचे नीचे तो वीडियो बनानी पूरी जब तक गिरे तू पकड़ ले जब तक गिरे रहा जल्दी आ यार पकड़ के लाना तो खाली दिखा करना कहाँ बात करके बैठ रहा है। अरे आगे नहीं चट कर ले जल्दी आ जल्दी आ यार पकड़ ले यार हम यार जल्दी मारो
आ गया भैया ये चढ़ाने के लिए बाहुबली। पानी पीकर दम बनाएगा भाई ये, इसके लिए 1 लाख तो बनती है। देखो भाई बगैर पानी पी गया, अब देखो इसकी ताकत तो। तो धरते फ्लाईओवर मार धरते जरूरी है, फिर फ्लाईओवर मार धरते बात खत्म। ओए भाई मंगा ले देख, मैं तेरे को विश्वास ना। हाँ चल के आया हूँ मैं, थोड़ा बैठ जान दे। वो है ड्राइवर वो ना जाए मैं जाऊँगा तो मैं जाऊँगा तेरी। अरे बुका में सामान लेने के लिए, हाँ? सामान लेने के लिए इंजेक्टर लेने कहाँ पे? कंपनी में। कहाँ पे कंपनी कहाँ पे? हाँ कहाँ पे? सीख रही फिर में आ जाओ। भाई ये देखो रेडी सरकार आ बंदा आगे के लिए गेट चढ़ाने के लिए। कहाँ से चलने दे रहा है? सही चल रही है, सही जा रही है। जितू सरकारी भवन तो है वह दूसरी साइड को राड लगा कर। ए भैया, ए भैया उठा लेते हैं, उठा ले तो वो गिरा देगा, उठा लेने भाई। भोसड़ी गया किस पर उठा क्या लाइव थोड़ी चल रहा तो वीडियो होगा घंटा 2 घंटा भी। लड़जान उत्तर इसमें लाइफ फाइल करता है। क्या करना है? क्या करना गिर है? बहुत सारी तकनीक हाथ हटाइए ऊपर से। चल बेटा ऑयल की ड्रम है हमारे पास, हैं ऑयल की ड्रम काहे
काले नहीं सफेद ना अबे फ्रेश ऑयल है कहाँ है? हैं इंजन ऑयल इंजन ऑयल कहाँ लो? है ये मंगवाना ड्रम ऑयल का हाँ ऐसे कोई भी नया गियर इससे निकालना सोमवार को मंगवाने के फिर उठो। रेडी हो गया ये रहने दे तुम क्यों क्यों टाइम बताएगा टाइम बताएगा तो बस ये भैंस खोल दी वैसे पूरा करा क्या खोल दिया तेरा मैंने बता चल भाई जैसे इतना बोल दिया कि हाँ जी चालान बुक चेक नहीं करी तो इसमें तेरे आपको होगी क्या पूछना यार दोस्तों अभी हम काम के लिए पूछेंगे भी नहीं क्या है काम छोड़ दे हम डोंट गो रेडी ना बात करो ना कर वो घमंडेंगे तेरे को तो ये लंडे पे रखे कौन है जिसमें फालतू बोल रहा है? मनोचा अमित मना चाहो? मुन्ना चाहोगा वहाँ होगा यहाँ हमारा किला है यहाँ ओ का- माय गॉड, मालिक मेरे यहाँ का नौचा है लऊ दियो गत्ता देला। देखिए अपनी बार में कुछ भी बोले तो कुछ नहीं है मैं अपनी बार ही बोल दूं तो गाड़ से अरे भाई गांडवा मैं उसी को भी वो दिमाग में नावे चीज थी अरे भाई साहब काम कर देना गांडवा काम कर देना। मैं इसी मत मारने हाथ मारना लेता अबे मेरे को लग रही है रोटी आए तो मैं नहीं लाया ओए मेरे रोटी 360 में बचे हुए आज रोटी खाए थे 300 बचे हुए हैं। मछली लाई थी नहीं कोई ज्यादा नहीं आ अच्छा ये 300 में पड़ेगा रोटी खा जाता है हाँ गिजा से कसले काम करते थे नहीं ये भी तो खाएगा ये है भाई मैं चल रहा ढाबे पे इसे दुकान रहती है मैं नहीं खाई। ले अरे मैशी ढाबे चल रहे हैं वो बनवाएंगे मटर पनीर बनाया था क्या बनाया था परसों आलू मटर यार जान को रेडी वो बनवाओ ला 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 डाउन कर सेव भाजी बनवाए सेव मसाला हाँ सेव मसाला बनवाते हैं और हैं? चलो यार माय गॉड ऐसे जाता है तुम्हारा फस फस तो यार। सीधे हट जा। चलो भी और जान ले यार छोटे से यार फिर आ रहा भी हाँ जी। ये कौन सा स्टाइल है तेरा देख के डालने का हाँ? कैसे स्टाइल है देख के डालने का झटकी है झटके से अंदर इसके झटके से ज्यादा इसके चल बैठ के पीछे सो मामा सीधा तो बस तुझा हाँ ही नहीं लगी सही। शेफ का बड़ा तेज है उसको करने का बोला मेरी कंफ्यूज तो माचो तो ठीक वो क्या बोलते हैं मैंने कन्वेंस के मोर्चा बना के दिए इसको हमारे लिए क्यों होते हैं हमारे मेरे बना भी बोले तो डेढ़ रुपये भी लेना है सोलह बात कर रहे हैं जो डेट याद नहीं है ये देख कल की एक आज की हमें तो याद है याद ना था मैंने पूछा नहीं था पूछे ज्यादा बात की थी मैंने कल का गाड़ी बीस से आज की तो सुनो हाँ सुनो आपने क्या बोला था? हाँ, बात करा लेना। मैंने उसको वाउचर ला के दिए मैंने ही वाउचर भेजा और ये कन्वेंस पास करके पैसे मेरे को ला के दे दिए मेरे पैसे बिहार में सिर पे तो बोल रहे हैं मेरे बोल रहा है आपको पैसे क्यों दूंगा मेरे नाम से वाउचर बन रहे हैं मेरे भाई मेरे पैसे तब किसी दिए थे मैंने इसके ट्रांसफर किए थे बोलते आपने तो मेरा पैसा किसको देगा बोलते फिर तो आपके नाम से बनेंगे मैंने भाई पैसा तो तेरे नाम से बनेंगे तो एडवांस दे दूंगा अब बोल रहे हैं ये पैसा मैं रख लूंगा मैं तुम्हें बाद में दे दूंगा मैं पूछ रही हूँ मेरे पैसा नहीं है, ऐसे पहले तो लेके घूम रहा है अजीब से लगे ना रही शामिल ले कुछ भी देना कोई ना कुछ ना अब ऐसे घुमा कर ले रहा हूँ तुम यार और फिर तो चल आजा भूख लग रही है चलते हैं यहाँ पे ये तो बंदा पूरा क्या चल रहा है गाड़ी पे चढ़ गया को ये सही है पूरा याद है यार पूरा देख क्या यही लो भाई हां हां बिल्कुल फाड़ देगी चले ठीक है हां तो ना है मैंने कहा
ये क्यों ऐसी खबरें चढ़ जा पे आप तो रेड डाउन कर ला डाउन डाउन लात लगा रहा है थोड़ा ले लगा रेड डाउन कर कौन है रे उठाओ उठाओ लात लगा खा के लात मार हां लगा लगा उठा 7272 लगा 93 छोड़ तेरी देखते छोड़ दो तेरी देखते छोड़ दो छोरा रोटी खा रहा रे लाइट हो गया मैं फोन निकाल लिया ओ छोरे मैं कैमरा लाइट कंप्लीट कर रहा फोन वीडियो सारा बस अरविंद आ चुके हैं इसको भूख जब कर ले खाना खा ले